सत श्रीकाल दोस्तों, आप दे रहे हैं यूट्यूब चैनल हर्ष जेके वर्ल्ड में आपका स्वागत। आज हम आपको वॉशिंग मशीन के बारे में आपको बताएंगे। उसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है, कटर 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 की आवाज़ आ रही है। इसको हम चेक करेंगे क्या इसके अंदर प्रॉब्लम। ਜਿਹੜੇ मेरे दोस्त इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी बजा दीजिए क्योंकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अब हम वीडियो करते हैं शुरू। ये देखो दोस्तों, इसके अंदर आवाज़ आ रही है जैसे इसके अंदर कोई नीचे फंसी वो उस चीज़ की आवाज़ आ रही है। इसको कोई नीचे से गियर बॉक्स की आवाज़ तो नहीं आ रही। इसको पहले खोल लेते हैं ऊपर चक्कर को। ये फुल वगैरह लगा ना, ये पेच लगा होता है इसके बीच। इसको हम खोल लेते हैं, फिर देखते हैं इसके नीचे कोई चीज़ है फंसी हुई, तो उसको हम खोल के पता चलेगा ना क्या है इसके अंदर। हो सकता गियर बॉक्स में आवाज़ आती है। निकाल लिया हमने। ये देखो नीचे इसके अंदर रिंग था, ये देखो पर्दे का रिंग था। ये रिंग था इसके नीचे, इसकी आवाज़ आ रही है। अब इसको लगा देते हैं, इसको चला के भी देखनी है ना, देख लेते हैं इसके गियर बॉक्स की आवाज़ तो नहीं आ रही। ठीक है, अब इसको वापस लगा देते हैं। वही यही इसकी दिक्कत थी ज़्यादा, इसकी आवाज़ आ रही थी। इसको अच्छी तरह आपने कस देना इसको। ये कपड़े डाले के तो खोलना नहीं चाहिए। यही कड़कड़ कर देते ना। अब इसको चला के देखते हैं और ठीक है ना, कोई इसके अंदर कोई आवाज़ नहीं आ रही, कोई साउंड नहीं आ रही। अब ठीक है बिल्कुल। हाँ दोस्तों, तुसी देखा वीडियो के अंदर भी ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ आवाज़ आ रही थी वो रिंग वगैरह जो पर्दे के रिंग होंगे ना वो नीचे आ गए थे, इसलिए मतलब उसकी आवाज़ आ रही थी। वो तो हमने निकाल दिया, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट यही है बीबिया भैनों ਨੂੰ भी ਜਿਹੜੇ पर्दे वगैरह वॉशिंग मशीन में ਧੋਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਪਰੋਂ ਜਿਹੜੇ पर्दे के रिंग वगैरह होंगे वो अच्छी तरह ऊपर बन लो, बन के ऊपर लिफाफा चढ़ा दो भी ਜਿਹੜਾ रिंग वगैरह नीचे बिच ना गिरे, क्योंकि वो नीचे गिर गया तो वो मशीन को भी आपको दिक्कत दे सकता है। तो इसलिए यही है भी उसको अच्छी तरह बांध के फिर आप कपड़े पर्दे वगैरह धो सकते हो, नहीं तो मशीन में भी प्रॉब्लम आ सकती है। क्योंकि आप उसको जब कोई मैकेनिक आए कम से कम 250-300 रुपये आपसे सर्विस चार्ज ही लेके जाएगा। तो इसलिए वो 250-300 की आप बचत करो और मशीन को भी सेफ रखो। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब कर दिए। थैंक यू।